हेलो दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ दो छोटे छोटे प्यारे से परिंदे। तो पहले मैंने दो दिल बनाए और दोनों दिल के ऊपर में पहले मैंने चिड़िया का चेहरा बनाया, आंखें बनाई और अब चिड़िया के बनाएंगे पूंछ। और फिर मैंने चिड़िया को एक डाल पे बैठा दिया, डाल में बहुत सारे पखेल बना दिए मैंने और मैंने चिड़िया का बना दिया चोंच, जिससे वो आपस में बात कर सके। तो है ना फ्रेंड्स, ये बहुत खूबसूरत